तो इस फ़ैन में साउंड का प्रॉब्लम है, बहुत ही ज़्यादा ये साउंड कर रहा है। तो सीखेंगे कैसे इसे रिपेयर करते हैं। तो क्या आप मुझे फ़ॉलो किए हैं? नहीं तो फ़ॉलो ज़रूर कर लें। देखेंगे इस फ़ैन में बूस्ट और शाफ्ट का प्रॉब्लम है, तो बूस्ट और शाफ्ट हम चेंज करना सीखेंगे। तो यहाँ से देखेंगे, सबसे पहले इसको देख लेते हैं कितना ज़्यादा चाल है इसमें। ऊपर से ठोकेंगे तो शाफ्ट निकल जाएगा और फिर ऑयल डाल के फिर ऊपर से रबड़ की हथौड़ी से अगर ठोकते हैं तो बिल्कुल सही जगह ये फिक्स हो जाएगा। और फिर अगर एंगल ग्राइंडर है तो उससे रिपीट को कट कर लें, या फिर कई तरीका है इसे कट करने का, ठीक है। और जब भी इसको चेंज करें तो क्लीन ज़रूर करें, अच्छे से क्लीन करें। और नया बूस्ट और नया शाफ्ट सब सेट में अगर चेंज करते हैं बिल्कुल ये न्यू जैसे चलेगा, और इसमें कोई भी अदर साउंड नहीं होगा और स्पीड भी काफ़ी अच्छा होगा, ठीक है। यहाँ पे फिर हम इसको अच्छे से मोटर को फिक्स कर लेते हैं, फिर चला के देखेंगे। काफ़ी शानदार चल रहा है, इसमें कोई इसमें अलग से साउंड नहीं आ रहा है। तो फॉलो ज़रूर